ये दाव बातें आपकी जिंदगी बदल देगी। नंबर 1, हेयर ड्रायर से निकलने वाली हीट आपके बालों के जादू को नुकसान पहुंचाती है। हेयर ड्रायर करने से पहले अपने बालों में तेल या सीरम लगा ले। ज़्यादा गीली बालों में लगाने से बचे। नंबर 2, हेल्दी स्किन, हेल्दी हेयर और बेहतर ब्लड सर्कुलेशन के लिए जामुन का सेवन करना चाहिए। ये काफ़ी फायदेमंद होता है। ऐसी और जानकारी के लिए फॉलो करें।